from হরে কৃষ্ণ। তো সবাই আমরা একবার হরে কৃষ্ণ মহামন্ত্র হরি বল বলে সবাইকে স্মরণ প্রভুকে আমরা আমাদের স্পিরিচুয়াল লাইফে আমরা প্রভুকে স্বাগতম জানাবো। সবাই বলুন হরি বল, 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 হরি বল। কেশবানন্দ প্রভু হচ্ছেন একজন ডক্টর, MBBS, PG মেডিকেল কলেজ। আচ্ছা সবাই একটু আনমিউট করে দিন, আনমিউট সবাই। আচ্ছা কেশবান প্রভু MBBS BG মেডিকেল কলেজ পুনে, চেয়ারম্যান অফ GYST, GYST মানে গীতা ইয়ার সোসাইটি ফর ট্রান্সফরমেশন পুনে, এবং চেয়ারম্যান অফ ভক্তিবৃন্দ গুরুকুল একাডেমি, স্কলার অ্যান্ড টিচার অফ হায়ার বৈদিক সায়েন্স অ্যান্ড স্টাডিজ, গাইডেড অফ কাউন্সিলর। অ্যান্ড প্রভু আমরা জানি প্রভু বিভিন্ন জায়গায় যে টিচিং প্রোগ্রাম গুলো করে থাকেন, সেখানে হচ্ছে মাদ্রাস IIT, খড়গপুর IIT, রায়পুর IIMR, বিজে মেডিকেল কলেজ পুনে, টাটা টেকনোলজি, ন্যাশনাল ইনস্টিটিউট অফ টেকনোলজি সুরাকাল, NIT কে, ন্যাশনাল ইনস্টিটিউট অফ টেকনোলজি রাউরকেলা, NITR, এবং সমস্ত জায়গায় বড় ক্লাস গুলো প্রদান করেছেন। যেগুলো ক্লাস গুলো ফেমাস ক্লাস রয়েছে সেগুলো হচ্ছে আর্ট অফ মাইন্ড কন্ট্রোল, পাওয়ার অফ হ্যাবিট, আর্ট অফ স্মার্ট ওয়ার্ক, টাইম ম্যানেজমেন্ট, লাইফস্টাইল ম্যানেজমেন্ট, লিডারশিপ স্কিল অ্যান্ড মেনেজমেন্ট। তারপরে প্রভু আমরা দেখতে পাই যে বিভিন্ন জায়গায় প্রভু রামায়ণ কথা আলোচনা করেন, 7 দিন ব্যাপী বিভিন্ন জায়গায় প্রভু রামায়ণ কথা স্টেজে আলোচনা করেন। বিশেষভাবে ফেসবুকে প্রভু খুব ফেমাস আছেন, ফেসবুকে প্রভুর সৃষ্টি তত্ত্ব এবং পৃথিবীতে সনাতন ধর্মের যে ইতিহাস, আমাদের বৈদিক সাহিত্যের ইতিহাস, এই বিষয়ে প্রভু ফেসবুকে অনেক অনেক ভিডিও রয়েছে। এবং পুরো ভক্তিবৃন্দ গুরুকুল একাডেমি BGA তারও চেয়ারম্যান, এবং আরো অনেক অনেক দায়িত্ব প্রভু পালন করছেন। CBSE প্যাটার্ন, মর্নিং ইয়োগা, ব্যালেন্স ন্যাচারাল ফুড, লার্নিং হোয়াইল ইউ প্লে, এবং আরো অনেক বিষয়ে প্রভু দক্ষ রয়েছেন। আমরা সবাই বলুন একবার আমরা প্রভুকে হরে কৃষ্ণ মহামন্ত্র বলে সম্বোধন করবো। হরে কৃষ্ণ, হরে কৃষ্ণ, কৃষ্ণ কৃষ্ণ, হরে হরে, আমি বলছি প্রভু কৃপা করে প্রভু এত ব্যস্ততার মাঝেও আমাদের মাঝে এসছেন। প্রভু সুন্দর রাত্রিতে ঝাড়খণ্ডতে প্রভুর বিশাল গুরুকুল আছে, যে প্রভু প্রতিদিন ওখানে আমি দেখি সংস্কৃত ভাষায় প্রভু বিভিন্ন ক্লাস প্রদান করেন গুরুকুলে অনেক স্টুডেন্ট এবং ছেলেদের মাঝে। তো প্রভু এত ব্যস্ততার মধ্যে প্রভু আমাদের মাঝে এসেছেন, তাই প্রভুকে আমরা একবার সবাই বলুন হরি বল, হরি বল, হরি বল, হরি বল। হরে কৃষ্ণ, আপনার সব জানায় আমার বিনম্র নিবেদন, প্রণাম সব বৈষ্ণবকে আমার খুব কোটি কোটি প্রণাম। হম হিন্দি মে বোলনে কাজ প্রয়াস করেনে, আর বাংলা হমক সমজতা হ্যাঁ পুরা, ক্যুকি হমলোক খোরঠা ভাষা হমলোক খোরঠা ভাষা আধা বাংলা হ্যাঁ, আধা বাংলা আধা হিন্দি, আর হমলোক আধা রিলেশন বঙ্গাল মে হ্যাঁ, আধা রিলেশন ইধর এসলিয়ে, আর আধা বিহার মে এসলিয়ে হমলোক বাংলা ভি সমজতে হ্যাঁ, বিহারি ভি সমজতে হ্যাঁ, হিন্দি ভি সমজতে হ্যাঁ, আর সংস্কৃত ভি শিখা দেতে হ্যাঁ, শিখ লেতে হ্যাঁ। তো আবি হমলোক ইয়াহ পে 7ভে স্কন্ধ মে নরসিং লীলা কে বারে মে থোড়া চর্চা করেঙ্গে। নরসিং লীলা কে শুরুয়াত মে প্রভুপাদ জি এক বহুত আচ্ছা চিজ বতাতে হ্যাঁ, আপ জব প্রচার করেঙ্গে, দেখো হমকো নরসিং লীলা আপনে বহুত সুনা হোগা, বহুত বার সুনা হোগা,
ये पहला बार नहीं आप नरसिंह लीला सुन रहे हैं, तो मैं चाहूंगा आपको कुछ ऐसा चीज सिखाऊं जिसमें आपको प्रचार में कुछ मदद हो। तो पहला चीज जो आपको लोग सवाल करेंगे कि क्या भगवान पक्षपात करते हैं, ये सवाल करते हैं लोग। कैसे समय बताता हूँ आपको, जब आप कोई पिक्चर देखो, पिक्चर में हो हीरो रहता है, एक हीरोइन रहती है, और हीरो हीरोइन खूब गाना गाते हैं, फूल के बाग में घूमते हैं, और उसके बाद स्विट्जरलैंड, नीदरलैंड, नॉर्वे, एक ही गाने के अंदर चार दुनिया, चार देश घूम के आ जाते हैं एक ही गाने के अंदर, और उसके बाद एकदम इंजॉय करते रहते हैं। उसके बाद एक सीन आता है, हीरो कहीं एक्सीडेंट होता है, उसका पैर टूट जाता है, और पैर टूटने के बाद वो मंदिर में आता है और घंटी बजाता है, भगवान तूने मेरे साथ ये क्या किया। बेटा, भगवान बोलेंगे अंदर, बेटा जब तू नीदरलैंड, स्विट्जरलैंड, फिनलैंड घूम रहा था तब तो कभी घंटी बजाने नहीं आया, आज जब टंगड़ी टूट गई तो फिर भगवान से भक्ति जो है लंगड़ी पैर में आके चालू हो गई, आज तो भगवान याद आए, अभी तक भगवान याद नहीं आ रहे थे। उसके बाद दूसरा चीज आप देखेंगे, ये एक चीज देखेंगे कि भगवान को लोग याद कब करते हैं, जब दुख होता है। दूसरा चीज आप देखेंगे लोगों को, लोग कितने बदमाश हैं। दूसरा चीज क्या देखेंगे कि जैसे दुख आएगा ना तो उनको लगता है हमारे जीवन में कितना दुख है, औरों के जीवन में तो दुख नहीं है, हम तो ऐसा कुछ नहीं किए कि दुख होना चाहिए, फिर हमारे जीवन में दुख क्यों आया। गोटे दुनिया में, गोटे संसार में हम ही को दुख क्यों आता है। आप किसी सास को पूछो, सासू माँ आपके जीवन में दुख है, बोलेगी है। किससे है, तो बोली बहू से। बहू से पूछो आपके जीवन में दुख है, बोलेगी है। किससे है, तो सासू से है, ठीक है। उसके बाद बच्चे को पूछो कोई दुख है, बोलेगा एकदम दुख है। किससे है, तो बोलेगा ये माँ से और दादी से, दोनों से दुख है। दुनिया में हर किसी को दुख है, और दुख जो है हर आदमी को लगता है कि मुझे ज्यादा मिल रहा है, इतना हमको नहीं मिलना चाहिए, जितना हमको दुख मिला है बाप रे बाप, किसी को नहीं मिलना चाहिए। तो कहते हैं कि हमारे साथ कुछ अन्याय हुआ है, और कहीं ना कहीं भक्त होके भी हम यही सोचते हैं कि हमारे साथ कुछ अन्याय हुआ है, और अन्याय जो हुआ है इसका मतलब है कि मेरे साथ ऊपर वाले ने न्याय नहीं किया, ऊपर वाला न्याय देने में चुका है। और भक्तों के जीवन में प्रगति रोकने के लिए बहुत बड़ा कारण ये सोच है। ये जो हम सोचते हैं कि मेरे साथ अन्याय हुआ, हमारे साथ अन्याय हो छे, तो ये जो सोच है, ये जो हमार विचार, ये विचार तो हमार भक्ति मेन बाधा का छे, हमार भक्ति रे मुख्य बाधा यही तो विचार जो हमार संगे अन्याय हो छे, यही तो विचार मुख्य हमार भक्ति रे बाधा। और इसको निकलने के लिए इस सातवां स्कंद का नाम है उतयः। उतयः का मतलब जो हमारे ऐसे गड़े हुए विचारों को निकालेगा। तो सातवें स्कंद के शुरुआत में शिशुपाल का वध होता है। भगवान एक चक्र मारते हैं, शिशुपाल क्या करता है, बचपन से भगवान का फुफेरा भाई होता है, और बचपन से भगवान को गाली देते रहता है, ग्वाला, गाय चराने वाला, गरीब, भूखड़, चोर, जो जो चीज भगवान किए, मक्खन चुराए तो माखन चोर नहीं कहता था, खाली वो चोर कहता, और वो गाय चराते थे तो गोपाल नहीं कहता था, उसको कहता था एक गवार। उसी चीज को थोड़ा सा अपभ्रंश करके, एक गवार, एक चोर, ऐसे बोलते रहता था। तो भगवान उसको 99 गाली तक उसका सुनते थे, 99 गाली तक उसका सुन लेते थे। लेकिन क्या हुआ, भगवान जो है ना, उसकी जो होने वाली बीवी थी उसको लेके भाग, उसका शादी सेट हुआ, निमंत्रण कार्ड में नाम छपा, बराती सराती सब गए, शादी करने गया, पूरा एकदम पूरा दिल्ली से पूरा सेना लेके, और जरासंध बिहार से पूरा सेना लेके सब महाराष्ट्र गए शादी करने, कार्ड में नाम छप गया, पूरा दुनिया में ढंडोरा पीट गया, शिशुपाल का शादी हो रहा है रुक्मिणी के साथ, पहुंचा वो शादी करने, मंडप में बैठा जाके,
मंडप में बैठा, मुकुट टुकुट पहन के जाके बैठ गया कि अब कन्या आएगी, अब फेरा लेना चालू करेंगे, बाकी सब मंत्र वंत्र पढ़ के हो गया। अब जैसे उधर बैठा उसको खबर आता है कन्या भाग गई। जरासंध आके कहता है चिंता मत करो। ये बोलता है चिंता मत करो, किस चीज की चिंता, अभी तो खुशी का बात है। जरासंध बोलता तुम समझोगे नहीं। बोले क्या हुआ? नहीं नहीं तुम समझोगे नहीं, बहुत बुरा हुआ, क्या दूंगा तो दिल टूट जाएगा, लेकिन कहना ही पड़ेगा। शिशुपाल बोला क्या हुआ, बोलो बोलो। बोले वो कृष्ण जो है वो रुक्मिणी को लेके भाग गया। अब शादी में दूल्हा बैठा है, उसको कोई बोल रहा है दुल्हन भाग गई, तो ये जो आजकल मूवी बन रहे हैं ना सैराट और ये जितने भी मूवीज बन रहे हैं इसमें दुल्हन भाग जाती है, वो सब भगवान ने पहले भगाया। ये सब मूवीज पहले भगवान ने पहले ओरिजिनल बनाए, और सबसे पहले भगवान ने लड़की भगाया, वो भी कहां से, शादी के मंडप में पहुंचने वाली लड़की को लेके भाग गए। और वो लड़की लेके जो भागे तो शिशुपाल का जो जलन था ना बहुत बढ़ गया, इतना बढ़ गया कि जब राजसूय यज्ञ हुआ उसमें कृष्ण को ऊपर बैठा के जो मान पंडित हो रहा था उसको रहा नहीं गया, और लगा बकने जो गाली। वो तो बचपन से ही पानी पी पी के गाली देता था, जब तोतली बोली बोलता था तभी भी पानी पी पी के कृष्ण को गाली देता था। नहीं अब तो बड़ा हो गया, ले बोलना चालू किया, बस बोलते बोलते गिनती भूल गया, 99 में रुका नहीं, 100 101 पार कर दिया, 100 के ऊपर चला गया। बस भगवान तो अपना वादा दिए थे पुआ को कि 100 गाली तक इसका माफ करेंगे, जहां 101 गाली दे दिया चक्र निकाले, चक्र गया शिशुपाल का सर करके, उसके सीधा भगवान के हाथ में लौट के आ गया, शिशुपाल का सर गिर गया उधर, हो गया। रुक्मिणी से शादी तो हुआ नहीं, गले के साथ जो शादी हुई थी वो भी टूट गई, गला भी गया उसका लगभग। शिशुपाल के सर से आत्मा निकला और आत्मा निकल के भगवान में जाके मिल गया। अब सवाल उठता है, क्या सवाल उठता है, शिशुपाल तो गाली दे रहा था, गाली देने वाला को मुक्ति कैसे मिल गया? गाली देने वाला को तो मुक्ति ना है, आप भगवान को जाके गाली देंगे मुक्ति मिलेगा? नरक होगा, नरक घोर नरक। तो वो युधिष्ठिर सवाल करते हैं नारद मुनि को, सब वहीं बैठे हैं, राजसूय यज्ञ चल रहा है, कृष्ण ऊपर बैठे हैं, ये साइड युधिष्ठिर बैठे हैं, ये साइड नारद बैठे, और युधिष्ठिर जोर से सवाल पूछ रहे हैं कि सबको सुनाई पड़े क्योंकि उनको पता है अच्छा क्लास लगने वाला है। तो नारद को सवाल करते हैं कि नारद मुनि बताइए, इसको तो पापी को नरक जाना चाहिए था, इसको मुक्ति कैसे मिल गया? ये इसके शरीर से आत्मा निकल के कृष्ण के शरीर में चला गया, ये मुक्ति मिलने वाला काम तो किया नहीं था, बचपन से पानी पी पी के गाली दिया है, अब ऐसे ही मुक्ति मिलेगा तो सब लोग गालियां देना चालू कर देंगे, फिर तो गाली दे दे के मुक्ति मिलेगा, नया प्रोसेस चालू हो जाएगा, नया तौर तरीका लग जाएगा, गाली दे दे के मुक्ति मिल रहा है तो नया स्टाइल है, फिर ये हरे कृष्ण जपने क्या जरूरत है, फिर तो सबको मुक्ति मिलेगा। तो नारद कहते हैं, तो फिर ये युधिष्ठिर और एक सवाल करते हैं, और नारद मुनि बताओ बेन महाराज भी तो यही सब करता था, भगवान को गाली देता था, वो तो नरक गया, और इसको भगवान मुक्ति दिए, ये भेदभाव भगवान में तो नहीं आना चाहिए। हरे कृष्ण, आ गया ना वही सवाल, भगवान भेदभाव करता है। तो अब आपको कोई सवाल पूछेगा कि तुम्हारा भगवान तो भेदभाव करता है, मान लो जी कि कोई आदमी बेचारा एक भिखारी है, वो रास्ते में जाके भीख मांग रहा है, आप उसको उसके पास गए प्रसाद देने के, भाई हमको प्रसाद नहीं चाहिए, भगवान का प्रसाद हम नहीं लेंगे, भगवान ने क्या किया मेरे लिए, नरक का जिंदगी दिया है, मैंने ऐसे क्या काम किए, आप क्या बोलिएगा, कैसे उसको प्रचार करिएगा, बहुत मुश्किल है ऐसा आदमी को समझाना, है ना। तो सुनिए, भगवान कैसे बराबर हैं, यही उत्तर, ये इसके बाद हिरण्यकश्यप कहानी चालू होगा, हिरण्यकश्यप कहानी में प्रवेश करने के लिए ये कहानी पहले पता होना चाहिए कि भगवान बराबर हैं, अगर ये नहीं पता चला तो फिर मजा नहीं आएगा कुछ और आगे बोलने का। तो उसका हम उत्तर आपको सुनाते हैं। अब एक सवाल और उठता है,
पहले तो सवाल कोई और कचरा करते हैं, उसके बाद उत्तर पे आएंगे। सवाल और उठता है कि विष्णु तो ऊपर वैकुंठ में बैठे हैं, वो देवताओं का साइड क्यों लेते हैं? अरे उनके लिए तो देवता असुर सब बराबर है, और ये सब भौतिक जगत में हो रहा है, वो वैकुंठ में बैठे हैं। असुर लोग कुछ भी कर रहे हैं, उनको वैकुंठ में जाके मार रहे हैं। कह लो हिरण्यकश्यपु वैकुंठ में जाके भगवान को डिस्टर्ब किया क्या? नहीं किया। किया क्या? किया कि नहीं? हिरण्यकश्यपु कोई वैकुंठ में जाके भगवान को मारा? अरे जो मारपीट किया इधर ही किया था, तो वैकुंठ से आके ये देवता लोग को साइड क्यों लिया भगवान? सोचिए, रावण वैकुंठ तो नहीं गया था। रावण किसको तकलीफ दिया था? रावण तो इंद्र को तकलीफ दिया, इसको उसको तकलीफ दिया, लेकिन रावण कभी जाके वैकुंठ में जाके भगवान विष्णु को पीटा? तो भगवान विष्णु उसको मारने क्यों आए? जब हम तुमको तकलीफ नहीं दिए तो तुम हमको काहे तकलीफ दे रहा है? तुम अपना घर में रहो। अरे सवाल उठता है कि नहीं उठता है? सवाल तो उठेगा, है ना? अब आपको उत्तर मालूम होना चाहिए। और सुनिए, भगवान विष्णु तो तीनों गुणों से परे हैं, सतोगुण रजोगुण तमोगुण से परे हैं। अरे दुनिया में तो सतोगुण रजोगुण तमोगुण है, हम लोग तो सब सतोगुण रजोगुण तमोगुण के अंदर हैं। फिर हम लोग ऐसा क्या कर सकते हैं कि शुद्ध सतोगुण वाला आदमी की डिस्टर्बेंस हो जाए, उसको तकलीफ हो जाए? जैसे एक सवाल करते हैं, एक बार चैतन्य महाप्रभु दक्षिण भारत की यात्रा गए थे, दक्षिण भारत की यात्रा गए थे, एक ब्राह्मण मिला। वो ब्राह्मण जो था वो राम का भक्त, बहुत बड़ा भक्त। तो जब महाप्रभु उसके घर पे गए तो खाना वाना खाना बंद किया, 3 दिन से उपवास कर रहा। तो महाप्रभु बोले, भाई महाप्रभु सोचे होंगे, अरे भाई तू नहीं खा रहा है, मेरे को तो खिला कम से कम। तो उसको पूछे, क्या हो गया, उदास काहे? केने उदास बाबा, केने उदास, केमोने उदास आछे? तो ब्राह्मण बोलता है, आमी तो खूब उदास, अनेक उदास। तो बोलते क्यों, केनो? तो बोलता है, वो सीता तो रावण ले गया, इसीलिए हम खाना नहीं खा रहे। अब सीता तो त्रेता युग में गई, ये क्या कर रहा था? ये रामायण पढ़ रहा था। किसी रामायण पढ़ते पढ़ते उसको एक जगह मिला, सीता को रावण ले गया, तब से उसने खाना ही खाना छोड़ दिया। अब सीता रावण ले गया तो हम खाना कैसे खाएंगे? तो बेचारा खाना पीना छोड़ के उपवास करते बैठे। महाप्रभु बोले, तो इमरजेंसी है, अब इसको तो समझाना पड़ेगा। तो महाप्रभु उसको समझाए, अरे सुनो, अरे ये जो रावण जो ले गया वो माया सीता ले गया, असली सीता को कैसे हाथ लगाएगा? वो तो 3 गुणों के ऊपर, समझो, बुझो बात, बुझो, जो असली सीता है वो 3 गुण के ऊपर है, शुद्ध सतोगुण में है, वैकुंठ से आई है, और उसको ये माया वाला जीव कैसे छुपाएगा? कभी नहीं छुपाएगा, छू भी नहीं पाएगा। तो उसको छू ही नहीं पाएगा, तो एक नकली सीता बैठ गई थी वहां, असली सीता चली गई थी, असली सीता वहां नहीं थी। जब रावण आया लेने के लिए तो असली सीता वहां से आग में घुस गई, आग में घुस के चली गई पार्वती जी के पास, पार्वती जी के पास रहने चली, और आग से निकली एक नकली लड़की, डिंग डांग डिंग, डिंग डांग डिंग डांग, वो नकली लड़की आके बैठ गई। अब रावण आया उधर से, रावण आके बोल रहा है, मैं तुमको लेके जाऊंगा। तो उसने थोड़ा नाटक किया, और कुछ नहीं, सीता बनने का नाटक तो करना पड़ेगा ना, तू सियार है और राम सिंह है, तू गीदड़ है और मैं शेरनी हूं, ऐसा सब नाटक चल रहे हो, बस ड्रामा का पार्ट है और कुछ नहीं। और रावण को एकदम ओरिजिनल, एकदम रावण को यकीन हो रहा है कि ये एकदम ओरिजिनल सीता है, इतना गुस्सा तो ओरिजिनल करेगी, और उसको वो पकड़ के लेके भाग गए। 1 साल तक रखा, उसके बाद वो सीता भी गई और उसका जान भी गया, नकली सीता के लिए असली जान गवा गया। हरे कृष्ण। तो अब सवाल ये उठता है कि भगवान तो तीनों गुणों से ऊपर, तो भगवान क्यों हम लोग को डिस्टर्ब करने आ रहे हैं? हम तो उनको शुद्ध सत्वगुण में गए नहीं, असुर लोग तो शुद्ध सत्वगुण में कभी गए नहीं, तो भगवान आके क्यों मारते हैं बेचारा गरीब आदमी सबको? भगवान को छोड़ देना चाहिए। इसका उत्तर कौन देगा पहले आप लोग सोचिए, नहीं तो हम तो उत्तर दे ही रहे, प्रभुपाद जी इसका उत्तर दे रहे, हम मतलब हम प्रभुपाद जी का उत्तर आपको दे रहे। सुनिए उत्तर, सुनिए इसका। भगवान
सत्वगुण में है उनको कोई डिस्टर्बेंस नहीं, दुनिया में क्या चल रहा है उनको कोई तकलीफ नहीं। लेकिन दुनिया किस लिए बनाया भगवान ने, भगवान ने दुनिया किस लिए बनाया कि जीव इसमें भगवान का नाम लेके भगवान के धाम जाए। भगवान दुनिया बनाए एक ही काम के लिए। अब दुनिया बना किसके लिए कि सब लोग भागवत पढ़ेंगे, भागवत पढ़ के भक्त बनेंगे, भक्त बन के भगवान के धाम जाएंगे। और इसमें हेल्प कर रहे, इसमें मदद कर रहे देवता लोग, देवता लोग इस काम में मदद कर रहे, कर रहे मदद। देवता लोग इस काम में मदद कर रहे भगवान का। जो भी भगवान का पूजा करता है उसके घर में पूरा चावल दाल भर देते हैं, और जो भगवान का मदद नहीं करता है उसके घर में पूरा एकदम बर्बाद कर देते हैं, शनि लग जाता है उसके पीछे। अच्छा आप लोगों को पता है शनि जो है, जो शनि देव है वो कौन है आप लोगों को पता है? शनि देव शुद्ध भक्त हैं, हरे कृष्ण, शुद्ध भक्त। तो आपने जिस दिन शनि किसी को लग जाए और कोई बोलेगा इसको शनि का साढ़े साथी लग गया, इसको शनि लग गया, बेचारे का दिन खराब आ गया, अब इसका साढ़े सात साल तक कोई उपाय नहीं है, साढ़े सात महीना तक कोई उपाय नहीं है, साढ़े सात ही लगता है, तो उसको बोलने का बेटा तेरा उपाय एक ही। और क्या उपाय है? हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे। उसको बोलने का तू शुद्ध भक्त बन जा, शनि तेरा छोड़ देगा, शनि तेरे को मदद करेगा, यही शनि मदद करेगा, शुद्ध भक्ति कर बस, एकदम शनि मदद करेगा। लेकिन तुम अगर पराय स्त्री पे नजर रखोगे, तुम अगर पराय धन पे नजर रखोगे, तुम अगर पराय जान पे नजर रखोगे, पराय जान मतलब नॉनवेज खाओगे, तो तुम्हारा शनि तो तुम्हारे पीछे लगा है, तू बेटा बच ले, अब तेरे को बचने का कोई उपाय नहीं, ये शनि लगा मतलब तेरे को शुद्ध भक्त बना के छोड़ेगा, और नहीं तो तेरे को बर्बाद करके छोड़ेगा। बर्बादी का रास्ता कोई उपाय नहीं, शनि लग गया ना, कुछ तंत्र मंत्र टोटका वोटका, शनि शांत होता ही नहीं। और शनि के मंदिर में भी जाके सर भी फोड़ो, नारियल छोड़ो, अपना सर भी फोड़ लोगे तो भी शांत नहीं हो। शनि को शांत करने का एक ही तरीका है, महाप्रभु का चरण पकड़ लो और हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण दिन रात करते रहो बेटे। एक बार एक भक्त को अमेरिका में, प्रभुपाद जी का शिष्य, उसको अमेरिका में जो है उसने गया टेस्ट कराने, उसको थोड़ा खराब खराब लग रहा था, वो टेस्ट कराने गया हॉस्पिटल, तो उसको बोला अरे बेटा तुमको तो कैंसर हो गया। बोला है कैंसर हो गया? बड़ा घबराया, बोला क्या करेंगे क्या करेंगे। वो गया प्रभुपाद जी के पास, प्रभुपाद आमा के कैंसर हो गए, आमा के कृपा करो प्रभुपाद, आमा के बैकुंठ दिए दो। प्रभुपाद बोले सुनो एक काम करो, तुम ये माला पकड़ो और तुम 128 माला जप करो, मायापुर में चले जाओ, 128 माला जप करो, और दिन में दिन भर गंगा जी का पानी पियो, और एक टाइम राजभोग खाओ और कुछ मत, 128 माला 12-14 घंटा जप करो। बेचारा मरता क्या नहीं कर, गया भागते भागते मायापुर गया, और इधर पहले का जमाना था, एक दो ज्यादा घर वर नहीं बना हुआ था, एक दो कुटिया कुटिया बना हुआ था, कुटीर कुटीर उधर रहने रहा, दिन में दिन भर गंगा जी का पानी ला के रखता था, वही पीता था, और एक टाइम राजभोग खाता था 12 बजे, बस भोग लगता था उसको मिलता, और दिन भर 128 माला जपता, 6 महीना तक जपते रहा जपते रहा। उस जा मरने का टाइम कभी भी किसी रात को सोएंगे और सांस बंद हो जाए, यही सोच के बेटा डर से एकदम 128 माला कर रहा है, पानी पी रहा है, प्रसाद खा रहा है, 6 महीना तक करते रहा। डॉक्टर बोल दिया कि तुम 6 महीना में मर जाएगा, गारंटी, तुम्हारा 6 महीना टाइम, बस इसके बाद तुम्हारे पास टाइम खत्म। तो एकदम 6 महीना करते रहा, एकदम पूरा 6 महीना, जिस दिन हुआ देखा कुछ तो लग नहीं रहा है, तो सोचा कि शायद एक दिन और मिल गया मेरे को, फिर से एक दिन और 128 माला जप किया, देखा चल ही रहा है, करते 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 6 महीना और पार हो गया। बोला अरे कुछ होने रहा है, फिर और करते रहा, करते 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 और 6 महीना पार हो, फिर देखा कि कुछ नहीं हो रहा, करते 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 फिर 6 महीना पार हो, 2 साल हो गए, तो कुछ नहीं हो रहा कुछ नहीं हो रहा। फिर वो गया अमेरिका, गया टेस्ट कराने, टेस्ट कराया, बोला कैंसर सेल नील, कैंसर अच्छे ना, कैंसर शून्य अच्छे,
कैंसर क्लियर। तो ये जो था भगत, ये भगत गया प्रभुपद के पास। बोले प्रभुपद आमे के मुक्त किए रहो। बोले मुक्त, तुम तो मुक्ति है प्रभुपद, आमे के 128 माला है तो मुक्त करो, आमे के 16 माला करो वापस। तो भगवान सबको मदद करना चाहते, हम मदद लेना नहीं, हम मदद लेना नहीं चाहते। एक लड़की थी, उसका शादी नहीं हो रहा, तो हम लोग के सेंटर में आती थी, तो उसका 32 साल उम्र हो गई, तो हम लोग को खराब लगता था, और मेरे को लगता था कोई ब्रह्मचारी चली लेके ना निकल जाए आश्रम से। तो मैं उसको एक दिन बोला, इधर आओ। बोला कि तुम एक काम करो, तुम 11 एकादशी करो 64 माला और निर्जल करो, तुम्हारा शादी हो जाएगा। तो एकदम लड़की को एकदम लग गया बात, वो माला लेके 64 माला करने लगी। 5 एकादशी हुआ, एक उसका रिश्ता आया, गरीब लड़की थी एकदम, उसका टूटा हुआ घर था, कुछ था नहीं उसका, एक ही कमरा था घर में, और बाहर से प्लास्टर भी नहीं था, भाड़े का घर था पूरा, ऊपर से एस्बेस्टस का ऐसा, और उसके घर में पैसा नहीं था उतना लड़की का देने के लिए, और वैसा लड़का मिल नहीं रहा था। 5 एकादशी की 11 एकादशी बोले थे, एक लड़का आया पटना से, एकदम अमीर लड़का, लड़की देखा क्या हुआ पता नहीं उसको पसंद आ गई, तुरंत शादी हो गया, तिलक दहेज सब कैंसिल, जो दिया लिया सब, तो फटाफट शादी करके ले गया। उसके बाद शादी हो गया, उसके 2-3 महीने के बाद जो है हम एक दिन फोन किया उसको, गुड़िया किधर है? बोले प्रभु जी सब अच्छा है, एकदम बहुत अच्छा घर मिल गया, ऐसा हो गया वैसा हो गया। कहा वो सब ठीक है, तुम्हारा माला किधर चल रहा है? प्रभु जी माला तो नहीं हो पाना है। हम कहे कि क्या बोलने का, ये सब गुरु से ही मुक्ति चाहते, हमको शुद्ध भक्ति करना है। भक्ति इसलिए नहीं करना है कि कोई चीज मिल गया फिर भक्ति छोड़ दिए, ऐसा भक्ति नहीं करना है ना। और सबसे ज्यादा ताकत इस एकादशी में और हरिनाम, माधव तिथि भक्तिर जननी जतने पालन करी, कृष्ण वसती वसती बोले परो में आदर बोले। जो भी एकादशी करेगा, निर्जल करना चाहिए एकादशी, कोई मरेगा नहीं, बहुत चमड़ी मोटा है उसके अंदर चर्बी बहुत है, निर्जल करने से कोई मरने वाला नहीं, हमको इतना पतला कोई दिख नहीं रहा है। आप लोग निर्जल करो एकदम, कोई मरेगा नहीं, गारंटी बता रहा हूँ। और एकादशी को अगर आप मर गए सीधा वैकुंठ चल जाइएगा, कोई दिक्कत नहीं, जीवन भर का झमेला खत्म। नहीं मरिएगा नहीं, आप चिंता मत करिए। मैं हॉस्पिटल में जब डॉक्टर था, तो मैं आईसीयू में जब मेरा सेवा रहता था, आईसीयू में, आईसीयू के अंदर एकादशी को ड्यूटी पड़ता था, तो मैं सो जाता था, तो एकादशी को एक भी आदमी मरता नहीं, एक आदमी मरता नहीं था एकादशी, गारंटी पूरे हॉस्पिटल से एक आदमी नहीं मरता। उन्होंने 200-300 1000-1000 बड़े बड़े हॉस्पिटल में काम किया, जहाँ 4000 पेशेंट है, पूरे 4000 से एक पेशेंट नहीं मरता पूरे एकादशी के दिन। और अमावस्या का दिन बाबा रे बाबा, दे दर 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 दर, अमावस्या को ड्यूटी में लेता नहीं था, मेरे को मानते आज का दिन तो खाली, तो इसलिए लोगों को पता नहीं चलता था मैं क्या गेम करता, मैं अमावस्या देख के ड्यूटी काट लेता, मतलब कि आज का ड्यूटी करने का नहीं। तो आज अपना जो है, बाकी लोग का किसी का ड्यूटी में 15 मौत होता था, किसी का 20 मौत होता था, मेरा ड्यूटी में पूरे महीने में केवल 3 मौत होता था, बस 3 से 4, क्योंकि मेरे को सीक्रेट पता था एकादशी को ड्यूटी मत करो, ठीक है, और एकादशी को ड्यूटी करो, मतलब अमावस्या को ड्यूटी मत करो, तो इसलिए अमावस्या का ड्यूटी में करता नहीं। और सबसे कम बच्चा पैदा होता था एकादशी के दिन, और सबसे ज्यादा पैदा होता था अमावस्या के लिए, क्योंकि कलयुग में पापी लोग तो ज्यादा, पापी लोग तो एकादशी तो जन्म होएगा नहीं, तो यही है अमावस्या, इसे खराब खराब दिन में उनका जन्म होगा, है ना। और मरने के लिए भी एकादशी का मौत तो सबसे उत्तम, तो लोग मरेंगे कब? एकादशी के आगे तो एकादशी के पीछे, इसलिए एकादशी निर्जल करो, प्राण छूट गया वैकुंठ, प्राण रह गया तो शुद्ध भक्ति, दोनों में फायदा है। मोहिनी एकादशी था, बहुत सुंदर एकादशी, आगे जितना भी एकादशी है बहुत सुंदर है, सब एकादशी निर्जल करो बहुत, 64 माला जितना हो सके, माला जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके करो, कोई मरेगा नहीं, मैं गारंटी दे रहा हूँ, मैं डॉक्टर होकर गारंटी दे रहा हूँ, कोई नहीं मरेगा। और जो बोलेंगे प्रभु हम तो मर जाएगा एकादशी निर्जल करेगा, वो आपको डरो मत,
भगवान पे श्रद्धा रखो, कुछ नहीं होगा, है ना। तो मैं बोल रहा था कि ये जो है भगवान जो है सबके लिए बराबर है। तो कैसे बराबर है सुधीर? भगवान किसी को भक्ति बनने से रोकता नहीं। भगवान तो कहता है कि मैं भक्तों को अपना मानता हूँ। भक्तों को अपना मानते हैं कि नहीं भगवान? भगवान कहते हैं ना, न मैं भक्ता प्रणश्यति। फिर बोलते हैं कि मैं अपने भक्तों को थोड़ा ज्यादा फेवर करता हूँ, ज्यादा थोड़ा प्यार करता हूँ। तो बोलेंगे, अरे कोई बोलेगा, अरे तेरा भगवान तो पक्षपात करता है। तेरा भगवान तो अपना भक्तों को ज्यादा प्यार करता है। जैसे घर में माँ होती है ना, अपना बेटा को प्यार करती है, पराया बेटा को नहीं प्यार करती। तो तेरा भगवान भी तो वैसे ही है ना, अपना बेटा को प्यार करता है, दूसरे को नहीं करता। तो बोलने का, अरे मूर्ख, तू भी तो उसका बेटा बन सकता है। ये माला पकड़ और बेटा बन, ले चांट हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। अरे नालायक, तेरे को बेटा बनने से कौन रोक रहा है? तू भी बेटा बन। भगवान का बेटा बनने का रास्ता बंद है क्या? हाँ कि ना? भगवान का बेटा बनने का रास्ता बंद है? बंद नहीं है ना। भगवान तो सबको बेटा बनने के लिए बोले हैं, है ना। कोई भी बेटा बन सकता है कि नहीं भगवान का? भगवान का बेटा कोई भी बन सकता है। तो तुम क्यों नालायक, तुम क्यों नहीं भगवान का बेटा बनते हो? कौन तुमको रोक रहा है भगवान का बेटा बनने, है ना। तो उन नालायकों को समझाना है कि तुम भगवान का बेटा बनो, ये लो नाम जप करो, है ना। भगवान ने किसी को रोका नहीं बेटा बनने। हाँ, लेकिन जो बेटा बनेगा उसको ज्यादा मिलेगा, वो तो गारंटी है। तो ये बात को सिखाने के लिए कि भगवान कैसे बराबर हैं, इन्होंने नरसिंह लीला बताना चालू। और नरसिंह लीला में बता, नरसिंह लीला में भगवान बताते, नारद बताते। नारद बोले नरसिंह लीला युधिष्ठिर, नारद युधिष्ठिर को नरसिंह लीला सुना रहे कि नारद कह रहे हे युधिष्ठिर। और ये बात बाद में वेदव्यास और सुद गोस्वामी, सुखदेव गोस्वामी यही बात बोले बाद में, लेकिन ओरिजिनल जो कथा हुआ नारद और युधिष्ठिर के बीच में। तो नारद कह रहे हैं एक बार क्या हुआ कि हिरण्यकश्यप जो है तपस्या करने गया मंदराचल, और एक पैर पे खड़ा हुआ, ऊर्ध्व बाहु नभो दृष्टि, आंख ऊपर और नभ के ऊपर दृष्टि लगा के एक अंगूठे पे खड़ा होकर घोर 10,000 साल तक घोर तपस्या की। इतना तपस्या किया कि सर से आग फेंकने लगा, और आग, आप लोग एक एकादशी करो चेहरे का तेज बढ़ जाए। किसी को गोरा होना है, मैं सीक्रेट बताता हूँ, एकादशी निर्जल एकदम चेहरा चमकने लगेगा। जो कहते हैं ना ब्रह्मचारी लोग का चेहरा चमकता है, वो ज्यादा चमकता है, वो ब्रह्मचारी का चेहरा नहीं चमकता है, जो तप किया है उसका चेहरा चमकता है। और आप घर में भी तप करो, आप एकादशी एकदम निर्जल। एक बार क्या हुआ, एक ब्रह्मचारी निकला आश्रम से, और आश्रम से निकल के वो एक गाँव में जा रहा था। तो रास्ते में एक बरगद का पेड़ था, बोट ब्रिज, वो ब्रिज के नीचे बैठ गया। तो ऊपर से कौवा था ना, कौवा ने उसके ऊपर टिक, उसके ऊपर विष्ठा कर दिया, और ब्रह्मचारी के कपड़े में लग गया। ब्रह्मचारी ने ऐसा देखा ना गुस्से से, उसके गुस्से से वो कौवे को आग लग गई, कौवा जल गया। तो ब्रह्मचारी को भी पता नहीं था इतना शक्ति है उसके अंदर, बड़ा बाप रे बाप। वो सोचा वाह, हमारे पर बहुत शक्ति आ गई, वो हमने सच में तप किया है। चलते चलते उठा, सब कपड़ा साफ किया, अंदर गया, गांव में गया। गांव में जब गया तो भिक्षा लेने के लिए एक घर पे जाके बोला, भवती भिक्षाम देही, भवती भिक्षाम देही, भवती भिक्षाम देही, हे माता भिक्षा दो। तो जो माताजी थी अंदर, वो अपने पति का कुछ सेवा कर रही थी, वो बस करते रही सेवा, करते रही सेवा, और लेट हो गया, 2-4 मिनट लेट हो गया, फिर आई। तो लेट हो गया तो ब्रह्मचारी को तो समझ में आ गया था मेरा पावर बहुत बड़ा हुआ है, हम तो देखते हैं तो जल जाता है, तो उसका तो समझ गया था कुछ तो बड़ा शक्ति मिल गया मेरे को। तो वो ऐसे माता जी को ऐसे देखने, ऐसे देखने। तो माता जी उसको देख के बोला, तू मेरे को कौवा समझा क्या पेड़ वाल? तू मेरे को पेड़ वाला कौवा समझा क्या कि जला देगा? तो ब्रह्मचारी सोचा, अरे इसको कैसे पता चला हम कौवा को जला दिए? उसको तो मैंने फेसबुक लाइव किया नहीं, ऐसे कैसे हो गया कौवा जे? इसको कैसे पता चला कौवा जल गया? और इसको जला रहो, इसको देख रहा हो तो कुछ हो नहीं रहा है।
तो उसको माता बोली, सुनो बेटा, जो तुम तपस्या किया है आश्रम में रहके उससे तुमको शक्ति मिला है, लेकिन ऐसे अहंकार मत करो, अहंकार करोगे तो तुम्हारा शक्ति खत्म हो जाएगी। और ऐसे किसी स्त्री को कमजोर मत समझना, जब स्त्री किसी पति का सेवा करती है, पतिव्रता होती है, तो उसको भी वही तेज आ जाता जो तेज तुमको ब्रह्मचर्य करके आया। तो तुम जो भी लोग को प्राप्त करोगे ब्रह्मचर्य का प्राप्त पालन करके, मैं पातिव्रत्य को पालन करके उसी लोग को प्राप्त करूँ, इसमें कोई फर्क नहीं। तो भगवान ने कोई फर्क नहीं रखा, स्त्री पुरुष को भी एक ही मौका दिया, सबको एक ही मौका दिया भगवान अपने धाम में लेने के लिए, सबको उतना ही शक्ति दी जिसको। और कोई भी ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि वो ब्रह्मचारी आश्रम में रहते तो हमको ज्यादा चांस मिलता। कभी कभी लड़की लोग सोचती है लड़का घर में जन्म होता तो मैं ब्रह्मचारी आश्रम में रह के सेवा ज्यादा करती थी। जहां भगवान ने जैसे दिया, सीताराम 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 कहिए, सीताराम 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 कहिए, जाहे विधि राखे राम ताहे विधि रहिए, राधे श्याम राधे श्याम राधे श्याम कहिए, जाहे विधि राखे श्याम ताहे विधि रहिए, लक्ष्मी नरसिम्हा लक्ष्मी नरसिम्हा लक्ष्मी नरसिम्हा कहिए, जाहे विधि राखे नरसिम्हा ताहे विधि रहिए। जैसे भगवान आपको रख रहे हैं वैसे रहिए, और भगवान को कभी कोसिए नहीं। तो जब हिरण्यकश्यप तपस्या करके आया, तपस्या करके उसका शक्ति बढ़ गया, उसका दिमाग फिर गया, उसका आउट भेजा आउट हो गया और क्या करने लगा, देखा इंद्र को बोला, ए इंद्र, इंद्र एकदम डर गया, उसका ताकत देख बहुत पीटा उसको पहले, उसके बोला तुम सब्जी काटेगा, इंद्र सब्जी काटने लगा। नारद मुनि आए, देव ऋषि, बोले नारद, हाँ बोलिए हुजूर, तुम झाड़ू लगाएगा, ठीक है। उसके बाद जितना लोग थे ना सबको उसने काम, सूरज आ गया, सूरज आ गया, तुम क्या करेगा, तुम क्या करेगा, एसी के जैसा ठंडा ठंडा किरण फेंकेगा, एसी के जैसा एकदम ठंडा लगना चाहिए चांद के, लोगों को लगना चाहिए कि चांदनी आ गया। बोले जी हुजूर, ठीक है। उसके बाद हवा, हवा आ गया, बोला बोलिए पवन देव आ गया, बोला क्या करेगा, तो तुम ऐसा हल्का हल्का हवा आएगा हमेशा कि बस छू के निकलना चाहिए, तेज हवा नहीं आना चाहिए कभी, और हवा रुकना भी नहीं चाहिए। बोला जी हुजूर। बसंत सब ऋतु को बुलाया, शिशिर हेमंत सब छह ऋतु आ गए। बोला सब छह के छह, एक ये गाछ है ना, ये गाछ के नीचे बसंत रहना, वो गाछ के नीचे ग्रीष्म रहना, वो गाछ के नीचे ये रहना चाहिए, हम इधर बैठेगा तो ठंडा लगना चाहिए, उधर बैठे तो पानी आना चाहिए, उधर बरसात आना चाहिए, एक ही गार्डन में सारा ऋतु दिखना चाहिए मेरे। बोला जी हुजूर। सब लोग उसका कहना सुनने लगे, ब्रह्मांड में कोई नहीं बचा उसका नहीं सुनने वाला। फिर क्या हुआ, इतना अहंकार बढ़ा उसका, दारू पीना चालू किया, आंख हमेशा टुल ब्ला, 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 क्या बोला, अब उसका दिमाग तो चल नहीं था। और ये देवता लोग को झाड़ू लगा रहा है, कोई सब्जी काट रहा है, ठीक से काटो, कैसे काटते क्या सब्जी, बेचारे देवता लोग डर डर के, अच्छा भी काट किया तो उसको गाली गाली सुनना पड़ा। अब हिरण्यकश्यप दुनिया तो जीत लिया, हिरण्यकश्यप दुनिया तो जीत लिया, अपने इंद्रियों से हार गया। किससे हार गया, अपने ही आंख से, अपने जीव से, अपने मन से हार गया। वाचो वेगम मनसा क्रोध वेगम जिह्वा वेगम उदरोपस्थ वेगम एतान वेगान यो विसहेत धीरा सर्वापि माम पृथ्वीम सस्यस्यात्। अपने इंद्रियों से, मन से, अपने इंद्रियों से, पेट से, अपने शरीर के इंद्रियों से हार। जब उसको एक बच्चा हुआ और बच्चे को स्कूल भेजा पढ़ने के लिए, बच्चा जब स्कूल से पढ़ के आया, गुरुकुल गया, स्कूल नहीं गुरुकुल गया, जैसे हम लोग का यहाँ गुरुकुल खुला हुआ है रांची के पास में, वैसे गुरुकुल गया। तो गुरुकुल में गुरुजी लोग ने सिखाया, आने के बाद पूछता है, बेटा बताओ कुछ अच्छा क्या सीखा बताओ, यत मन्यते साधु तद भवान, कुछ अच्छा साधु बढ़िया चीज बताओ क्या सीखा है। तो कहता है, बेटा कहता है, पिताजी बनम गतोपि यद हरिम आश्रयत हित्वात्म पाकम गृहंद कूपम बनम गतोपि यद हरिम आश्रयत। कहता पिताजी आप एक घर में जो आप दारू पी पी के घूम रहे हैं और इतने सारे स्त्रियों के साथ जो आप भोग कर रहे हैं, बेटा बोल रहा है 5 साल का, बाप को बोल रहा है, ये ध्यान दीजिए, तो 5 साल का बेटा बाप को बोल रहा है कि आपकी जो इंद्रिया कंट्रोल में नहीं है आप
छोड़ दीजिए घर बार और जाके जाके आप जंगल में मधुवन में जाके आप हरे कृष्णा भजिए जाके। अब ये सुन के बाप फायर नहीं होगा, बेटा 5 साल का उसको बोल रहा है कि आप जो है आपकी इंद्रियों से कंट्रोल नहीं हो पा रहा है। मतलब क्या कह रहा है, आप जो स्त्रियों के साथ भोग कर रहे हैं गलत है, आप दारू पी रहे हैं गलत है, डांट रहे हैं सबको छोटे छोटे बात पे, आप गुस्सा हो रहे हैं, हम गुस्सा हो रहे हैं, कोई गुस्सा होकर किसी को बोले तुम गुस्सा हो रहे, हम गुस्सा हो रहे, कौन बोलता है हम गुस्सा हो रहे हैं, हम कभी गुस्सा नहीं हुए जिंदगी में, आप तक गुस्सा हुए हैं, हमको बोलता हम गुस्सा हुए, तुम गुस्सा होगा, तेरा बाप गुस्सा होगा, तेरा खानदान गुस्सा होगा, हम कभी गुस्सा नहीं हुए। हाँ वही बोला, वही आप गुस्सा नहीं हुए, आप बोलते आप गुस्सा नहीं हुए, हाँ अब आप शांत हो जाइए, हाँ फिर ठीक है, लेकिन हमको गुस्सा कभी बोलना कि नहीं, आप कभी गुस्सा नहीं, ये गलती हमारा हो गया बोल के कि आप गुस्सा हुए आज तक। तो हिरण्यकश्यपु को जो सुन बोला ना प्रहलाद कि आपका इंद्रिय कंट्रोल में नहीं है, उसका दिमाग एकदम हाई हो गया, मेरा इंद्रिय कंट्रोल में नहीं है, बोला मैं 10,000 साल तपस्या किया है, ये 5 साल का बुढ़बक अभी दूध पी के इसका बड़ा नहीं हुआ, दांत टूटा नहीं दूध का, और हमको बोल रहा है तपस्या सिखाएगा, एक दिन तपस्या किया है क्या के? सुबह शाम फ्रूट नमकीन काजू किशमिश खाते रहता है और हमको कह रहा है कि तपस्या करी, बारे तो उसको बोलता है गुरुजी उसको सिखाइए ठीक से, तो गुरुजी लोग फिर से उसको ले जाते, बोले बेटा तुमको कौन सब सिखा दिया कि हरि का भजन करो तपस्या करो, कौन सिखाया सब? तो बोला गुरुदेव ये मेरे आत्मा के अंदर मेरे दिल के तरंगों की आवाज, दिल की तरंगे है ना वो अपने आप ऐसा कहते। बोले ये पागल कुछ दिल की तरंगे इसकी ऐसी, बोलता नहीं नहीं सीखो, सिखाना चालू करते हैं, सिखा पढ़ा के फिर लेके आते, तो बोलते अब सीख गया, आप देखिए इसको आप कुछ भी पूछ लीजिए बता देगा, तो फिर से पूछते बताओ क्या करना चाहिए, तो ये बोलता है श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम अर्चनम वंदनम साख्यम साख्यम आत्मनिवेदनम इति पुंसार्पिता कृष्ण भक्ति से नवलक्षणा भगवत्यदा। मैं तो मानता हूँ कि नव जो विधा भक्ति है यही करना चाहिए पिताजी, यही सबसे बढ़िया चीज हम सीख के आए। तो बोले अरे ये कहाँ से सीख के आया, उठा के पटक दिया नीचे से, बोले अरे नालायक ये सब सीख के आया और तुम लोग ये सब सिखाते हो स्कूल में, इसको ले जाओ और ले जाके इसको खत्म करो, ये रोग हो गया हमारे खानदान में, जैसे रोग हो जाता है तो उसको क्या करना चाहिए काट के निकाल देना चाहिए, नहीं काट के निकालोगे तो हाथ का रोग शरीर में आ जाएगा। तो बोला मेरा खानदान में अपना बेटा रोगी हो गया है, इसको काट के निकालो, इसको खत्म करो नहीं तो ये पूरे खानदान को रोग लग जाए। तो उसको ले जाते और ले जाके क्या करते हैं उसको काटते हैं, उसको हाथी के नीचे कुचलते हैं, आग में जलाते हैं, उसको पहाड़ से फेंकते हैं, समुद्र में फेंकते हैं, वो मरता ही नहीं, भूखे रखते हैं मरता ही नहीं। तो फिर लेके आते, बोले ये मरता ही नहीं बहुत ताकत है। तो हिरण्यकश्यपु बोलता है अरे मैं बहुत उदास हो रहा है, क्या करूं, ये टेंशन वाला काम है, बेटा ही नहीं मेरा कंट्रोल हो रहा है। फिर से उसको लोग ले जाते, बोलते क्या हो गया, इतना सुंदर चंदन का जो जंगल है, दैत्य लोग का चंदन का जंगल है, उसमें तुम कांटे का पेड़ कैसे जन्मा रहे बेटा? जो आदमी होता है ना, जैसे कि आदमी खराब आदमी है ना, उसको पूछेंगे आप खराब हैं तो क्या बोलेगा, है हम थोड़ी, हमारे तो परिवार में कितना अच्छा अच्छा आदमी। तो ये जो असुर लोग क्या सोचते हैं अपने आप को, चंदन का जंगल, पहला क्या समझते हैं कांटे का पेड़। देखो हर आदमी अपने आप को सही समझ, और उसके बाद प्रहलाद जो है उसको फिर लेकर समझाते हैं पढ़ाते हैं, और प्रहलाद पढ़ता क्या है उधर ही कीर्तन करके सबके साथ नाचना गाना चालू करते, देखते एक बच्चा लोग सुन इधर आओ, ये जिंदगी है 100 साल, आधा निकल जाता है सोने खाने पीने, बचता है आधा, उसमें शुरुआत का 10 साल तो बचपन में पार हो जाता, उसके बाद और 10 से 20 साल तो जवानी में लड़की के पीछे भागने में पार हो जाता, उसके बाद आखिरी का 10 साल खटिए के ऊपर पार हो जाता है ना, और बीच में जो 10-20 साल बचते हैं उसको भी ऐसे ही पार कर दोगे तो जिंदगी में बचेगा क्या? इसलिए अभी 5-6 साल से तुम लोग भक्ति चालू करो, हमारा आचरित प्राज्ञो धर्मान भागवता ही है, 5 साल से तुम लोग भक्ति का आचरण चालू करो। और सबको बोलते चलो हाथ उठाओ, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, ये जाप करो। सब लोग जाप चालू कर देते हैं, नाचने लगते हैं, कीर्तन होने लगता है, तुरंत ये पूरा गुरुकुल में कीर्तन होके गुरु जी लोग उसको पकड़ के तुरंत हिरण्यकश्यपु को लेके जाके देते, बोले बाप रे बाप पहले तो ये खराब था अब इसने क्या किया सबको खराब कर दिया,
अब हम लोग इसको रख नहीं पाएंगे, अब इसको पढ़ा नहीं पाएंगे, ये बर्बाद हो गया। तो हिरण्यकश्यप तलवार निकाल के बोलता है तेरा भगवान कहाँ है बता। तो भक्त क्या बोलता है, भगवान तो हर जगह है। नहीं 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 नहीं, भगवान सब जगह मत बोलो, इधर है क्या भगवान? असुर लोग ये बोलते हैं ना हम लोग से, इधर सामने भगवान को दिखा सकते हो, हर जगह नहीं। तो बोला हाँ भगवान है तो यहाँ भी है वहां भी है हर जगह। तो ये तलवार लेके मारा उस खंडे खंबे पे, बोला इसमें है। बस खंबा फटा, जोर से भीषण आवाज हुआ और अंदर से खंबा फोड़ के निकले नरसिंहदेव भगवान। और निकले तो इसको ऐसा प्रकट हुआ, इसको समझा पता नहीं कौन है, शेर है कि आदमी है। और घमासान युद्ध हुआ, और युद्ध होने के बाद शाम का समय जैसे हुआ, उसको लेके दरवाजे तक आए, अपने पैरों पे फंसाए, उसको फंसा के उसके अंतड़ियों को उसको अपने जांघ पे रखे, ना जमीन में था ना आकाश में था, ना घर के अंदर था ना घर के बाहर था, शाम का समय था ना दिन में था ना रात में था। और नाखून नाखून ना जिंदा होता है ना मरा होता है, जिंदा इसलिए नहीं मरा इसलिए नहीं, जब उसको काटते हैं तो दर्द नहीं होता, इसलिए इसको जिंदा नहीं बोलते, है ना। लेकिन उसको मरा भी नहीं बोल सकते क्योंकि बढ़ता है, इसलिए इसको ना जिंदा बोलेंगे ना मरा। तो जिंदा भी नहीं था मरा नहीं, उन्होंने नाखून से उसका पेट फाड़ा, उसका छाती फाड़ा, उसका कलेजा निकाला फेंक दिया, आंतड़ी निकाल के माला करके पहन। हिरण्यकश्यप का वध हो गया और प्रहलाद जो है भगवान को प्रार्थना अर्पित करते हैं और भगवान को प्रसन्न करते हैं। फिर से कभी हम एक्चुअली हमने यूट्यूब में हमारा डिजायर ट्री में 9 लेक्चर है नरसिंह लीला पे, छोटे 24-24 आधा आधा घंटा का, बहुत सुंदर है वो। कभी अगर फिर समय मिलेगा तो आपको बताएंगे वो नरसिंह लीला। ये नरसिंह लीला हमने कहीं टच किया ही नहीं, हम आप खाली आज आपको ज़्यादा समय ये बताए कि भगवान जो है सबके लिए बराबर है, भगवान कभी किसी के लिए ज़्यादा किसी के लिए कम नहीं होते। किसी को कम लग रहे हैं ज़्यादा लग रहे हैं तो आप जब बढ़ाइए अपना, हरे कृष्ण महामंत्र का जब 16 कर रहे हैं तो 24 करिए, 25 करिए, 32 करिए, 64 करिए, और अगर एकादशी नहीं कर रहे हैं तो एकदम निर्जल करना चालू करिए। जो भी 8-10 साल से बड़ा है वो कर सकता है, निर्जल कर सकता है, जो 5 साल से भी बड़ा है वो फल वल खा के कर सकता है, एकादशी सबको करना। हरे कृष्ण, कोई प्रश्न किन्हीं का? प्रश्न आछे बाबू, हाँ बोलें। আমার প্রশ্নটা হচ্ছে যে আপনি যে বললেন যে প্রভুরা যে তপস্যা করে, যে তপস্যা করে যে ফল, সে ফলটা যদি কোনো সতীভক্ত স্ত্রী যদি থাকেন তাহলে সেই ফল তারাও পায়। তা সেই ক্ষেত্রে কি ধরেন অনেক ফ্যামিলিতে এরকমই আছে যে মদ খায়, মাংস আহার করে, হ্যাঁ, তা সেই ক্ষেত্রে কি অত্যাচার করে, তো সেই ক্ষেত্রে যদি আপনার কোয়ালিটি পুছো না, প্রভুজি কা কোয়ালিটি হওয়া চাই। শুনো, पहले प्रभु जी का क्वालिटी सुनो कैसा रहना चाहिए। जो प्रभु होते हैं उनको झुकना चाहिए, पति पत्नी जो है उसमें जो झुकेगा वो पुरुष है, जो पुरुष नहीं है जिसको मर्दानगी नहीं है वो अकड़ जाएगा, है ना। इसलिए कभी भी घर में अगर झगड़े हो तो पुरुष को चाहिए कि वो अपना मर्दानगी दिखाए और स्त्री पे हाथ ना उठाए, कभी कभी उसको हाथ उठा के कभी उसको मारे, अगर हाथ उठा देता है तो मर्दानगी नहीं दिखाए, डांट सकता है ठीक है ना, लेकिन हाथ उठा के कभी स्त्री पे हाथ उठाना मर्दानगी का निशान है, ठीक है। और अगर स्त्री जैसा नहीं है तो इसका मतलब प्रभुपाद जी कहते हैं पुरुष में कमी, पुरुष में मर्दानगी की कमी। मर्दानगी का मतलब ये नहीं है कि आप कितने शक्तिशाली, मर्दानगी का मतलब है कि आप में इंद्रिय निग्रह कितना है, आप अपने आप को कितना वश में रखते। और जो पुरुष अपने आप को वश में रख सकता है उसकी पत्नी उसके वश में रहेगी। और प्रभुपाद जी स्त्रियों के लिए कहते हैं दो चीज, एक स्त्री को दो चीज करना चाहिए, पति के हाँ में हाँ मिलाना, पति बोलेगा अभी दिन में बोले बोलो अभी रात तो बोल देना रात, कोई दिक्कत नहीं। पति बोलेगा तुम बेवकूफ हो तो बोल देना हाँ हम बेवकूफ, पति बोलेगा तुम उल्लू का पट्टा हो तो बोल देना हाँ उल्लू का पट्टा। बस पति को इतना ही सुनना है कि इसमें अहंकार नहीं, बस उसको इतना ही सुनना, बाकी वो बोल दिया तो पति फिर गधा ही। उसके बाद पति तुमको चाबी दे देगा, पति तुमको सब दे देगा, पति सो जाएगा जाके, बोले एकदम हम एकदम सेफ जगह आ गए, बोले
ठीक है, वो पति का वीक पॉइंट वहां है, और दूसरा है उसका सेवा कर। प्रभुपाद बोलते हैं सेवा, पत्नी का काम सेवा, कैसे सेवा करेगी पति का। अभी पहले बताना पड़ता था, पहले किस को थोड़ी बताना पड़ता, अभी बताना पड़ रहा है आजकल की तारीख। पति का सेवा ऐसा करना है, कपड़े उसको धो के प्रेस कर दीजिए, उसका रूम में झाड़ू लगा दीजिए, खाना बना के उसको खिला दीजिए, यही सब सेवा है, और वो बड़ा काम नहीं करना है। इतना जो पत्नी करेगी, पति उसके ग्रिप में है, उसके मुट्ठी में है, पति उसके मुट्ठी में, अगर ये चीज नहीं कर रही है तो पति उसके मुट्ठी से बात। और मैंने देखा है कि आप सेवा भी करिएगा लेकिन हाँ में हाँ नहीं मिलाइएगा, पति आपसे खुश नहीं। और अगर किसी पुरुष का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो रहा है, मतलब उसका कोई और स्त्री से अफेयर हो गया, इसका मतलब है पत्नी उसको कर्कश आवाज दे रही, पत्नी को खाली हाँ में हाँ मिला, पति को कंट्रोल करना मतलब उसके हाँ में हाँ, कभी उसको क्रॉस जवान नहीं लड़ाना। पति जो जवान लड़ाएगी तो उसका पति जो है किसी और स्त्री से बात करे, चाहे वो अफेयर करे ना करे, उसका बात करना चालू हो जाए, और तुमसे छिपाएगा, अपना मोबाइल में लॉक लगा देगा, दिन में किसे किसे बात किया पता नहीं चल पाएगा। ये तब होगा जब वो जवान लड़ा रही है, तब। अगर वो जवान नहीं लड़ाती है तो मोबाइल उसको दे दे, देख लो उसको, अब जब किसी से बात ही नहीं कर रहा है तभी तो मोबाइल देने का हिम्मत है ना उसको, और जब बात करेगा तो मोबाइल लॉक हो गया, मतलब समझिए आपका आचरण चेंज करने का। कभी भी जवान नहीं, और उपदेश मत दो पति, आपको ये करना चाहिए, आपको वो करना चाहिए, आपको ये करना चाहिए, आपको वो करना चाहिए। उपदेशो ही मूर्खा नाम प्रकोपाय नाशांत है, कहते हैं चाणक्य पंडित, मूर्ख को उपदेश नहीं देना चाहिए और बुद्धिमान को उपदेश का जरूरत नहीं। मूर्ख को उपदेश देना नहीं चाहिए और बुद्धिमान को उपदेश का जरूरत नहीं है, है ना। मूर्ख को उपदेश देंगे, मूर्ख आदमी को उपदेश देंगे तो और गर्म होगा, गुस्सा होगा, और बुद्धिमान आदमी को उपदेश देंगे तो फायदा नहीं है, तो पहले से बुद्धिमान है ना। उपदेश देना नहीं चाहिए। तो स्त्री को क्या करना चाहिए, पति के हाँ में हाँ। तुमको पति चाहिए कि घर में अच्छा अरेंजमेंट चाहिए, फैसिलिटी चाहिए, पति को अपने मुट्ठी में रखो, सबसे बड़ा चीज तुम्हारे पास पति है। और पति को हाथ में रखने का सबसे बड़ा सीक्रेट है, उसके बात को कभी भी मुंह से लड़ा के काटना नहीं, बस करो वही जो करना है। पति बोलेगा 16 माला मत करो, तुम 8 ही माला करो, बोला हाँ ठीक, लेकिन करो 16 माला ही, ठीक है ना। पति बोलेगा आज ये बना के खिला दो, खिला दो, जो चीज हो सकता है कर दो, जो चीज नहीं हो सकता है, जो भगवान के जैसे नियम है कि एकादशी को पति बोलेगा कि चावल खा लेना, तो बोलना हाँ खा लेंगे, बस वो खुश हो गया, हाँ वो खुश होकर चला गया, उसको वही खुश थे, पति पत्नी जो है ना मेरा सुनती, ठीक है। तो आप बोल देना, अरे तुम्हारे लिए मैं एक बार क्या 100 बार चावल खाऊंगा, तो और खुश होकर चला जाएगा, उसके बाद तुमको खाने का कोई जरूरत नहीं, वो खुश हो गया, बस उसको चाहिए कि मुंह न लड़ाए बस, ठीक है बस। तो प्रभुपाद कहते हैं दो चीज कोई पत्नी करेगी, पति के दिल पे राज करेगी, वो रानी बन जाएगी घर में, सब चाबी उसके पास, कंट्रोल उसके पास, और जो मुंह लड़ाएगी, कोई अफेयर करेगा किसी से, कंट्रोल चला जाएगा उसके घर। हरे कृष्ण। और कोई प्रश्न है? प्रभु दंडवत को नाम। हाँ, दंडवत दंडवत। तो प्रभु আপনি বলছেন যে প্রভু মানে স্বামী যেটা বলবে স্ত্রীকে সেটাতে হ্যাঁ করতে হবে। তো দেখা গেল স্ত্রীটা হয়তো ভক্তিমতে আসতে চাইছে, স্বামীটা হয়তো আসতে দিচ্ছে না, তো সেই সেই মুহূর্তে কি করবে? हां हरि बेटा, अगर आपके स्वामी भक्त नहीं है और आप भक्त हैं, तो भी आपके भक्त पति आपके ही हैं, आप उनको खाली कुछ नहीं करने, आप उनकी सेवा में कोई कमी मत करो, सेवा बढ़ा दीजिए उल्टा, वो आपको पूरा फ्रीडम दे देंगे, आपको जैसा करना वैसे करना। एक बार उनको आप पे भरोसा हो गया, आपको पूरा फ्रीडम, और वो भरोसा मत तोड़िए कभी किसी, उन्होंने आपको फ्रीडम दिया है तो आप उस फ्रीडम को उस हिसाब से यूज करें, ये बहुत जरूरी है ना। भगवान की भक्ति करना है और पतिव्रता भी रखना, दोनों भी चीज होना चाहिए। खाली पतिव्रता करिएगा, भगवान की भक्ति नहीं करिएगा तो मरने के बाद मोक्ष नहीं मिलेगा, और भगवान का भक्ति करते करते पतिव्रता छोड़ दीजिएगा तो घर ही आपका टूट जाएगा, पति का नहीं सुनिएगा तो। तो चैतन्य महाप्रभु कहते हैं, एक सीक्रेट बताते हैं कि ऐसा करना चाहिए कि पहले से जैसे आप सेवा कर रहे हो उससे ज्यादा अच्छा सेवा, आपका सेवा पहले से ज्यादा ज्यादा होना चाहिए। आप भक्त बन गए तो आपको दिखाना पड़ेगा ना कि भक्त बनने के बाद आप बढ़िया हो गए,
अब देखेंगे भक्त बनने के बाद मेरा खाना नहीं मिल रहा है, बच्चों को खाना नहीं मिल रहा है, ये खाली भक्ति माला लेके निकल जाती है सुबह सुबह, खाना भी जो है उसको क्वालिटी गिर गया है, पहले के जैसा क्वालिटी नहीं रह गया है, खाना जल जा रहा है, कच्चा रह जा रहा है, जैसे तैसे बना के भाग जाती है, भगवान भक्ति करना है, भक्ति करना है, कच्चा चावल खिला दे रही है सबको भक्ति करने के नाम पे, तो किसी का भी दिमाग सटकेगा ना, आप समझिए, आपका जो पहले का क्वालिटी था ना उससे थोड़ा एक लेवल ऊपर ऊपर करिए, खाना बनाने का क्वालिटी सबसे इम्पोर्टेंट है, बच्चों का केयर, ये सब चीज़ को पहले से थोड़ा और अच्छा कर, उसके बाद तो आपको सब लोग रानी बनना के बोलेंगे, तुम जो कर रही अच्छा कर रही, इसका मतलब तुम्हारा जो है ये चीज़ तुम करते रहो, है ना, हाँ ठीक है, हरे कृष्ण। প্রভুদের কি ডিউটি থাকা উচিত? কখনো কখনো প্রভুর ভক্ত হচ্ছে, মাতাজির ভক্ত হচ্ছে, সেক্ষেত্রে প্রভুদের কি ডিউটি থাকা উচিত? হ্যাঁ, যখন দোনো ভক্ত হয় তো প্রভুজি কো ক্যা করনি চাই, তব তো কোই দিক্কত নি হোনা চাই, দোনো ভক্ত তো দোনো কো 16 মালা করকে দোনো কো প্রচার করনা চাই, জো ভি ভক্ত হয় পতি পত্নি দোনো ভি ভক্ত হয় উনকো কম সে কম রোজ এক ব্যক্তি কো প্রচার করনা, এক নয়া আদমি কো রোজ প্রচার, एक नौ एक एकता नवीन मनुष्य प्रचार करते हो बे, जे दुई जनो पति पत्नी दुई जनो जे घरे जे बाड़ी ते भक्त होए ते, ते उनका सबसे बड़ा सेवा कि रोज एक आदमी को प्रचार करना, प्रभुपाद ने दिया ना हमको, तो हमको तो देना देना होगा, नहीं तो हम तो ऋण ही हो जाएगा, प्रभुपाद ने हमको इतना चीज दिया, रात में जाग जाग के किताब लिख के दिया है, तो हमको दिन में जाग जाके पढ़ना चाहिए और प्रचार करना चाहिए, हाँ हरे कृष्ण, हरे कृष्ण। আর কারো কোনো প্রশ্ন আছে আপনারা আনমিউট করতে পারেন, আনমিউট করে প্রভু প্রশ্ন জিজ্ঞাসা করতে পারেন, আর কোনো প্রশ্ন থাকলে। তো অসংখ্য ধন্যবাদ কেশবন প্রভু, হরে কৃষ্ণ। আগে জানেন আমি সেটা জানতাম না, অসংখ্য ধন্যবাদ আপনি আমাদের মাঝে অংশগ্রহণ করেছেন এবং আমাদের এত সুন্দর অনুপম ভাবে আমাদেরকে সবকিছু বুঝিয়ে দিয়েছেন এবং এত সুন্দর আমাদের মাঝে আলোচনা করেছেন। তো প্রভু আমরা চাইবো মাঝে মাঝে, আপনি যদিও ব্যস্ত, রাঞ্চিতে আপনার এত বড় প্রজেক্ট আছে, আপনার পুনেতে প্রজেক্ট আছে, সব জায়গায় আপনার বিভিন্ন আইআইটি কলেজে প্রজেক্ট আছে, তারপর আপনি এত ব্যস্ততা সত্ত্বেও আপনি আমাদেরকে সময় দিয়েছেন, অসংখ্য ধন্যবাদ প্রভু। তো আমাদের যদি কখনো সময় হয়, হাজবেন্ড ওয়াইফের কর্তব্য, পারিবারিক ভাবে আমাদের কি কর্তব্য, এগুলো আমাদের একটু একদিন ক্লাস দিবেন আমাদের বিশেষ। হ্যাঁ, দেঙ্গে দেঙ্গে মে আপ লোকে এসে বহুত খুশ হুম, আপ লোকা ভাব দেখকে মে সচ মে বাতা রাহা হুম, জব মে বাঙ্গাল কে ভক্ত কো দেখতা হুম মে থোড়া ইমোশনাল হো জাতা হুম, ভাবুক হো জাতা হুম, মেরে কো লাগতা হ্যায় ইন লোগো কা ভক্তি বহুত জ্যাদা হ্যায় অর বহুত ভাবুক হোকে মে ক্লাস দেতা হুম, এসে বাকি জগহ মে জব ক্লাস দেতা হুম তো সায়েন্স কা পিটাই করতা হুম, और साइंस का पिटाई कथा कथा नाम का रहता है, और खाली साइंस को पीट पीट के सबको, हाँ लोग बोलते अच्छा क्लास, लेकिन बंगाल का भक्तों को देख के अपने आप भक्ति जो है हमारा भी भक्ति बढ़ जाता है आप लोग को देख के, इसलिए हम आप लोग के जो बहुत अच्छा व्यवस्था कर रहे हैं गिरिराज कृपा प्रभु, तपो नित्यानंद प्रभु, और जो मैनेजमेंट में जो लोग हैं बहुत अच्छा सेवा कर रहे हैं, सबको एक साथ ला के रोज क्लास करना बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, सभी के चरण चरणों में ऐसे जो व्यवस्था कर रहे हैं, और आप सबके कि आप, मैं प्रार्थना करता हूँ कि आप ऐसे ही करते रहिए प्रोग्राम को, जिससे कि ये प्रोग्राम जो है आप लोग के अंदर का भक्ति बढ़ाए और महाप्रभु के मूवमेंट संकीर्तन मूवमेंट को आगे ले जाए, हरे कृष्ण। तो मेरा लास्ट एक क्वेश्चन है, हाँ बोलिए, अगर किसी को खाना ज्यादा पसंद है, एकादशी निर्जला नहीं कर पा रहा है, खाना चाहिए चाहिए, और किसी को ज्यादा खाना खाना पसंद आता है, लेकिन मुझे पता चला कि अगर मैं ऐसे ही खाता रहा तो मैं जल्दी ही एक क्विंटल से सवा क्विंटल और सवा क्विंटल से दो क्विंटल हो जाऊंगा, उसके बाद मैं आईसीयू में भी जाऊंगा तो मशीन हवा नहीं दे पाएगा, तो मशीन इतना जोर से हवा नहीं फेंक पाएगा कि मेरे को उठा सके, मशीन फेल होके दो मशीन लगाना पड़ेगा, है ना, तो शरीर से भी प्यार कर लेते खाने के साथ साथ, शरीर पे अन्याय नहीं करना चाहिए, और दसवीं को एक टाइम, जिसको खाना ज्यादा प्यारा है उसको ये तीन दिन समझना चाहिए कि हमारा परीक्षा है, दसवीं को एक टाइम खाना, एकादशी को निर्जल, एकदम उसके लिए तो निर्जल और जरूरी, उसको वेट कंट्रोल करने का और कोई उपाय नहीं,
और द्वादशी के दिन भी एक टाइम का, जिसको ज्यादा खाना पसंद है उसको तो एकदम स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। और जो एकादशी के दिन जो पानी होता है शरीर में वो बढ़ जाता है चंद्रमा के कारण, जैसे समुद्र में पानी बढ़ता है घटता है ना चंद्रमा से, पूर्णिमा के दिन पानी बढ़ जाता है, आपको पता होगा पानी बढ़ता है, पानी जो है ना समुद्र का पानी ऊपर आता है और नीचे जाता है, चांद चांद के हिसाब से ऊपर नीचे होता है, ये मैं विज्ञान से बता रहा हूँ। वैसे पेड़ में भी पानी घटता बढ़ता है, अगर आप पूर्णिमा के रात को पेड़ काटेंगे ना तो उसमें कीड़ा लग जाएगा, कीड़ा लकड़ी में कीड़ा लग जाएगा, क्योंकि पानी बहुत रहता है पानी पूर्णिमा के टाइम, इसलिए उसको अमावस्या अंधेरी रात में काटते जब उसमें पानी कम रहता है। तो एकादशी के दिन हमारे शरीर में पानी बढ़ा हुआ होता है और निर्जल करने से तो पानी का लेवल उतर जाता है और फिर हम बीमार नहीं पड़ते। जो भी एकादशी करेगा उसका समझ लीजिए बीमारी तो 99% बीमारी उसका ऐसे ही खत्म हो जाएगी। और जो भी एकादशी निर्जल करेगा, साल का 24 निर्जल एकादशी, उसको कैंसर जैसा बीमारी भी होगा नहीं, हुआ है तो होगा नहीं, और नहीं और हो गया है तो भी वो कंट्रोल में आ जाएगा, बढ़ेगा नहीं। एकादशी का शक्ति है ये, मैं आपको आध्यात्मिक शक्ति नहीं, ये भौतिक शक्ति है एकादशी, और आध्यात्मिक शक्ति तो जो बताया कि आपको भगवान ही मिला देगा। एक एकादशी ठीक से कर लेगा तो भगवान वैकुंठ चला जाएगा, एक एकादशी बस, कोई भी एक एकादशी पूरा निर्जल करके रात को जग के रात भर कीर्तन करना है, बस एक एकादशी वैकुंठ चला जाएगा, एक एक बस एक एकादशी। तो कौन ऐसा होशियार आदमी जो नहीं करे ये बताओ। और आप खाएंगे बाजार का कुछ चिप्स खाएंगे, ये खाएंगे वो खाएंगे, उसमें कुछ ना कुछ मिलावट तो रहते ही, आप राजगीरा का आटा लो, सिंघाड़े का आटा लो, उसमें कुछ मिलावट रहेगा, ठीक है। बस हवा और पानी शुद्ध है, हवा शुद्ध है समझिएगा, हवा में कोई आटा नहीं जा रहा। इसलिए एकादशी तो मैं बोलूंगा जो खाना जिसको पसंद है उसको तो एकदम स्ट्रिक्टली उसको निर्जल करना। वो मैं इसलिए बोल सकता हूँ कि मैं कर रहा हूँ इसीलिए, और आपको इसीलिए बोल रहा हूँ कि आप भी करो, हेल्थ अच्छा रहेगा, लंबे टाइम तक हम लोग हल्का रहेंगे, सेवा कर सकेंगे। इसलिए आप भी थोड़ा गिरिराज कृपा प्रभु, आप भी थोड़ा इसको स्ट्रिक्टली फॉलो करो, क्योंकि आपके मुझे आपको अगर आप करेंगे तो आपको देखा देखी बहुत लोग भी करेंगे, है ना, और इससे फायदा बहुत है, अनेक फायदा, शरीर का बहुत फायदा है। हरे कृष्ण महामंत्र बोले तो हमारा संबोधन जानबो, सबाई अनम्यूट करे बोलन, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा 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 हरे हरे। और दसवीं को एक टाइम खाइए तो वंचा कल त्रवेश के पास इंद्रिय उच्च पतिता नाम पावने ते विष्णु के नाम पूछ जानंद रूपी वैष्णव वृंद की गौर हरि बोल।